हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से जिन लोगों को म्यूकस रिटेंशन की प्रॉब्लम होती है उसका ट्रीटमेंट बताने जा रहे हैं। म्यूकस का मतलब होता है फ्लेगम। फ्लेगम मतलब कि जो आपके नज़ल एरिया में ज़रूरत से ज़्यादा बनता है। अब म्यूकस कौन सा वाला म्यूकस हो सकता है, मतलब कि जिसको कफ बोलते हैं, कुछ लोग उसे कफ बोलते हैं। अब ये किन लोगों को हो सकता है? जिनको लंग्स रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, जिनको लंग्स की कोई बीमारी होगी, या फिर जिन लोगों ने ज़रूरत से ज़्यादा स्टेरॉइड खाई है, कि उसमें साफ वार्निंग लिखी होती है मेडिसिन पे कि ये अगर ज़रूरत से ज़्यादा खाएंगे या पेन किलर ज़्यादा खाएंगे तो उसमें ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। अगर लंग्स आपके डिस्टर्ब काम हो रहा है, मतलब लंग्स से सही से काम नहीं हो रहा है, फंक्शन डिस्टर्ब हो रहा है लंग्स की वजह से, क्या होगा? कफ बहुत ज़्यादा बनेगा। कफ ज़्यादा बनेगा तो कफ बनने की वजह से वो कभी कभी तो निकल जाएगा, कभी कभी बाई चांस अगर रुका रह गया और दवाई इस तरह के खाइए जिसको रोक दे, तो रोकने की जगह उसको निकाल देना चाहिए और दूसरी चीज़ उसे सुखा के ख़त्म कर देना चाहिए। दोबारा ना बने इस तरह की मेडिसिन खानी चाहिए, अगर इस तरह की मेडिसिन मिल जाती है। नहीं तो आयुर्वेदिक के पेशे में इसी चीज़ का ट्रीटमेंट करा जाता है कि दोबारा वो रिपीट ना हो और वो ऑर्गन ठीक हो जाए, साथ ही साथ उसका बनना ख़त्म हो जाए। म्यूकस ज़्यादा नहीं बनना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। म्यूकस कौन सी एरिया का? अलग अलग एरिया का होता है। नेज़ल एरिया में अगर आपका कफ ज़्यादा बन रहा है, कफ ज़्यादा रुक रहा है, तो वो आगे चल के साइनस की प्रॉब्लम कर देता है, या फिर दांतों में दर्द कर देगा, या कानों में जो ये कानों का जो उससे कनेक्टेड होता है उसमें टेनिटस की प्रॉब्लम हो सकती है, या चक्कर भी आ सकते हैं अगर म्यूकस ज़्यादा है, रुक गया है तो म्यूकस अगर ज़रूरत से ज़्यादा बन रहा है और रुक जा रहा है तो रुकना नहीं चाहिए, या तो ख़त्म हो जाना चाहिए म्यूकस का बनना, मतलब वो उसका जो एक्सेस बन रहा है तो वो चीज़ ख़त्म हो जानी चाहिए। दूसरी चीज़, वो अगर स्मेली है तो समझ जाइए वार्निंग दे रहा है कि किसी तरह की प्रॉब्लम इंडिकेट कर रहा है। अगर आपके कफ का कलर जो नाक में और हलक में से निकल रहा है, अगर ग्रीन कलर का और येलो कलर का, तो ये भी कह रहा है कि कोई सीरियस मैटर है, सीरियस प्रॉब्लम हो रही है, तो अलर्ट हो जाइए। तो इसका भी ट्रीटमेंट हम आयुर्वेदिक के पेशे से बता दे रहे हैं। एक पॉइंट सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट है। अगर आपको लंग्स में कोई और प्रॉब्लम है, इनहेलेशन एक्सहेलेशन, तो उसका ट्रीटमेंट अलग से पॉइंट ऐड ऑन कर जाएंगे, ये उससे रिलेटेड नहीं है। अभी जो है आपकी जो लंग्स में कंजेशन हो रहा है जिसकी वजह से कफ बन रहा है, ये उसको ओपन करने का मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। हाफ इंची का टेप है, स्क्रीन पर टेप है, कोई ऐसा टेप नहीं यूज़ करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा उन्हें पता है कि आयुर्वेदिक के एक्यूपेशन में यूज़ होती है बियॉल मैग्नेट, जो एक तरह से वाइट होती है और एक तरह से येलो होती है। टोन से जगह काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियॉल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी एक्यूपेशन पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी एक्यूपेशन पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। जिनके पास मैग्नेट नहीं है उनके लिए सॉल्यूशन ये है कि हर घर में मिल जाता है मेथी दाना। मेथी दाना फर्नेज सीड्स कहलाता है। ये वही दाना है जो तड़के और छौके में इस्तेमाल कर जाते हैं। इनका काम होता है पॉइंट को प्रेशराइज करना। अगर आपने मेथी दाना यूज़ कर रहे हैं तो देखिए डेली नया मेथी दाना लगाना होता है। मेथी दाना अगर दिन में लगा लिया, गीला हो जाता है 2-3 बार में, तो उसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। बियॉल मैग्नेट गीले होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, मेटेलिक होता है, और बस इतना ध्यान रखना पड़ता है कि जो लगाया है वो निकल के ना गिरे। ठीक है, पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ, और ये पॉइंट टीसीएम का रहेगा। जिन्होंने टीसीएम पढ़ी वो लोग तो समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। टीसीएम के पॉइंट पे या तो बियॉल मैग्नेट लगेगा या फिर मेथी दाना लगेगा। इसके अलावा कलर नहीं लगाइएगा। जिनको कलर की नॉलेज है वो तो अपने आप लगा सकते हैं, बाकी लोग कलर नहीं लगाइए, क्योंकि हर पॉइंट का अलग अलग कंडीशन और डिजीज़ के अकॉर्डिंग कलर होता है। तो लोकेशन समझ लीजिए। ये हमारी इंडेक्स फिंगर है। इंडेक्स फिंगर में देखिए ये अपर जॉइंट है। अपर जॉइंट वो भी जो पॉइंट की मेरिडियन चलेगी वो थंब की तरफ, यहाँ पे आती है लार्ज इंटेस्टाइन। तो थंब की तरफ जो इंडेक्स फिंगर में मेरिडियन चलती है वो लार्ज इंटेस्टाइन की चलती है। तो देखिए ये अपर जॉइंट से थोड़ा सा आगे मिडिल जॉइंट की तरफ जैसे ही बढ़ेंगे तो ये पॉइंट आ जाता है लार्ज इंटेस्टाइन का 6 पॉइंट, छठा पॉइंट है ये काम क्या करेगा? ये जो म्यूकस आपका एक्सेस बन रहा है और जो रिटेन हो जा रहा है, रुक जा रहा है, क्योंकि कुछ लोग अगर जब नाक सिनकते हैं, जो इससे बाहर पर निकालते हैं म्यूकस को, तो वो यहीं की यहीं अटका रहता है। कभी कभी वो उस जगह जाम कर देता है, कभी हलक में जाम कर देता है, वो बाहर नहीं निकल पाता है। तो जब वो ना नीचे उतर पाता है ना बाहर निकल पाता है, ये उस पॉइंट को क्या करेगा? उस जगह को वहाँ से निकालने का काम करेगा, यानी उसको ख़त्म करने का। ये क्या, वो उस कंजेशन को खोलेगा, यानी कि लंग्स में जहाँ जहाँ पे कंजेशन हो रहा है ये उसको खोलने का काम करेगा। तो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग ये पॉइंट को करा जाएगा सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि बियॉल मैग्नेट पेपर टेप में से दिखना चाहिए येलो,
जो विजिबिलिटी है वो येलो है, स्किन पे जो टच होना है वो है वाइट टच होना है। तो जो भी बॉल मैग्नेट से पॉइंट बताए जाते हैं वो विजिबिलिटी पे बताए जाते हैं। देखिए ये येलो विजिबल हो रहा है, ये देखिएगा। और तो ये देखिए ये येलो विजिबल हो रहा है, थंब की साइड पॉइंट है, लार्ज अंडरसाइन का 6। अब देखिए साथ में मैंने कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं करा है मैंने, साथ में आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। जिनके पास बॉल मैग्नेट है वो बॉल मैग्नेट लगा लीजिएगा, जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना अप्लाई करिए, डिपेंड करता है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। ये है बॉल मैग्नेट, ये है मेथी दाना। जब मेथी दाना लगाते हैं तो एक एक पॉइंट को 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। जब भी टाइम मिले मेथी दाने को प्रेशराइज करिएगा और डेली नया मेथी दाना लगाइएगा। और बॉल मैग्नेट को प्रेशराइज नहीं कराया जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेदिक के पीछे से सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती है जब तक कि लाइफस्टाइल आपका गड़बड़ ना हो। और मतलब जब तक आपका लाइफस्टाइल ठीक रहता है तब तक आपकी बॉडी भी हेल्दी रहती है, ठीक है। और इस वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब में ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। जब भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।